गाइस क्या हाल चाल है? ठीक ठाक। तो यार गाइस हम लोग का व्लॉग इसलिए नहीं आ रहा था, हम लोग कहते भाई काम पे फंसे हैं। इंशाल्लाह कल से व्लॉग आना स्टार्ट होगा। सही है, इंशाल्लाह कल से जाएंगे, किसी जगह पे जाएंगे तो व्लॉग बनाएंगे। आज भी कुछ दिखाएंगे, रात को मूसा वाले आएंगे ना मेरे दोस्त वाले, तो किसी जगह नगे पे चलना हो तो आपको सब कुछ दिखाएंगे। तो भाई को अलविदा कह देते हैं, मिलते हैं भी रात को। शाकिर भाई जा रहे अपना घर पे। सही शाकिर भाई? सही है। तो हम भी चलते हैं घर पे, फिर मिलते हैं रात को। घर पे आ चुका हूँ। सही है, तो आज का सीन कुछ ऐसा है। रात को मूसा वाले लोग आएंगे तो ऐसे ही राउंड पे निकलेंगे। थोड़ा आप लोगों, मैं सोच रहा हूँ यार व्लॉग नहीं आ रहा, चैनल की रेटिंग भी गिर रही है और यार आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो मेरे को। सही है, क्या बोल सकते हैं अभी आप। बाकी क्या, लाइक करो, शेयर करो और मेरे को इंस्टा में भी फॉलो करो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा। सही है, वहाँ से जाकर मेरे को इंस्टा में ही फॉलो करो। बाकी यार मेरे 13 सब्सक्राइबर अभी तक हुए हैं यार, सपोर्ट दिखाओ अपना। तकरीबन 100 तो करो यार, 100 सब्सक्राइबर कर दो। वीडियो देखो, लाइक शेयर कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। सही है, तो मूसा वाले आएंगे रात को तो आपको दिखाएंगे। बाकी मेरे घर का बाहर का नज़ारा है। ये हमारा कंपाउंड था सारा, ये टूट के ही नया बिल्डिंग बनेगा। सही है, यहाँ पे देखो बिल्डिंगें बन चुकी हैं। वैसे तो मैंने बोला था रात को मिलेंगे, लेकिन रात से पहले कितना सीन हुआ है तो भी शाकिर भाई कर रहे हैं डांस। भैया डांस कर रहे थे, मैंने बोला चलो कैमरा खोल लेते हैं। तो भैया हमारे डांसर को आप देख लो। ओ तेरी खैर है, कैसा समेटा है। ये भाई लिरिक्स, इसमें लिरिक्स की माँ चोट दी। ग्राउंड पे निकले थे यार, ऐसे ही वो व्लॉग बनाने का टाइम नहीं मिला। मैंने बोला सलमान भाई आएंगे, घर पे जा रहा था, काम पड़ गया तो इसलिए अभी हम बना रहे। तो यह कंकरी ग्राउंड है यार। रात को सही नज़र तो नहीं आ रहा है, लेकिन दिन को ये बड़ा टाइट बना हुआ है। बाकी हम ऐसे ही निकले रोड पे, गाड़ी में पता नहीं तेल है नहीं है, नहीं हुआ धक्का मार लेंगे, मसले वाला बात नहीं। मुद्दा भाई आप कुछ कहना चाहते हो? आज मेरा मुद्दा भाई पीछे बैठा, मेरे को पूरा अपील भाई वाली फीलिंग आ रही है। देखो मेरा पीछे भाई, बाकी ये माहौल है। तो ये कंकरी ग्राउंड का दूसरा गेट है। अभी हम लियारी गेट की तरफ पहुंच चुके हैं। तो ये रहा हमारा लियारी गेट। सही है, बड़ा प्यारा बना और साइड में पेंटिन बने हुए हैं माशाल्लाह से यार। सही है, थोड़ा जूम कर लेते हैं, ये देख लीजिए। तो यही है यार हम लोग का प्यारा सा लियारी। तो यार मेरा मोबाइल को चले, कोई मूसा भाई का आईफोन है उससे वीडियो करता है। मेरा मोबाइल को पता नहीं क्या हो गया है, वीडियो शूट करो ऑप्शन आ रहा है, बोलता स्टोरेज ज़्यादा है। क्योंकि मूसा भाई हम लोग को ये व्लॉग भेजेंगे तो हम लोग एडिट करके इंशाल्लाह कोशिश करेंगे रात को डालने की। तो बाकी आपको सफ़र देखो लगेगा नहीं राइज। यार ये हमारे साथ एक कुत्ता चिढ़ा आ रहा है यार, इसको मैं क्या बोल भाई है हमारा भाई गाड़ी पकड़ा रहा है यार। नजर भाई इनको क्या हो गया? ये रहे हमारे प्यारे गुलाम भाई को भी तो देख लो। हमारा वाला तो यार घूम के फिर वहीं पे आ गए हमारा प्यारा सा ली मार्केट। साइड में पुल आ गए, तो अभी हम लोग इस तरफ जा रहे हैं। चलते ही मोहल्ले में उधर ही करेंगे इंशाल्लाह व्लॉग एंड। यार आज मैंने कोशिश किया थोड़ा व्लॉग लंबा बने, लेकिन क्या करूँ टाइम नहीं मिला। सही आप आशा का नमाज़ पढ़ के तो थोड़ा तालीम में बैठे थे, इसके लिए लेट हो गया।
रात के व्लॉगर हैं भाई, सारे रात दिन को काम में होते हैं ना, सारे भाई काम से। ये तो नल्ले बेरोजगार चपड़ी यूट्यूबर है। अभी हम माशाल्लाह काम वाले अल्लाह के नाम से काम में बिजी रहते हैं यार। आपको दिन में बोल रहा था, मैं सोचा आज फ्री हो जाऊँगा, लेकिन जब काम पड़ गया काम की तरफ। बाकी हमारा सारा मोहल्ला है। यार इलाका पहुंच चुका है, सही है। भी हम लोग घर की तरफ जा रहे हैं। तो फिर गुलाम अजहर भाई घर पे जाएगा अपने, सही है। तो हम घूम फिर के आ गए। सही है, शाकिर भाई वहाँ पे नहीं था, तो शाकिर भाई यहाँ पे बैठे हुए इलाके में। गाड़ी का लालच में हर जगह में देखो भाई हम लोग को शिकार मार रहा है हर ये। तो गाड़ी का लालच में। तो यार उसेर भाई भी आ चुके हैं अभी काम से। ये जायज़ जायज़ को जायज़ बोल रहे हैं, ये खुद ये नाजायज़ है। बढ़िया था गुरु। ये तो सारे गाइस यही पे करते हैं व्लॉग एंड। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक को चैनल करो। तो गाएगा तो सही है। अभी बाय।